गरीबों के खिलाफ आवाज़ उठाने के लिए जो लोग कमेंट कर रहे हैं कि आप गरीबों के खिलाफ आवाज़ उठा रही हैं और शिवानी कुमारी के लिए कुछ नहीं बोल रही हैं, वो भी गरीबों के साथ गलत कर रही है, तो ऐसे लोगों को जवाब देने के लिए मैंने वीडियो बनाया है। तो उसमें थंबनेल में उसका वो नहीं लगाया कमेंट, लेकिन मैं ये शॉर्ट वीडियो बना के दे रही हूँ आपको, इसमें लगा दे रही हूँ उसका थंबनेल, तो सॉरी उसका वो कमेंट, तो आप देख लीजिए और मेरा पूरा ब्लॉग वॉच करके आइए और पता करिए कि कौन सही है कौन गलत है। गाइज अगर अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना मेरे चैनल को और देख के